हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज आया हूँ इधर खेत में यूरिया डालने के लिए। पहली यूरिया है और सुबह के करीब 9 बज रहे हैं। कोहरा तो बहुत है लेकिन आज धूप निकल गई है जल्दी से। धुंध बहुत कम है आज। अभी काम स्टार्ट करूँगा। ये पहले एक एक करके सामने रख देता हूँ 3-4 एकड़ के, फिर यूरिया डालने लग जाऊँगा। और सपोर्ट आप लोग ही करना भैया। ये नहीं है कि कोई टीम वगैरह है, कोई सपोर्ट नहीं है, कोई टीम नहीं है। अकेला ही वीडियो बनाता हूँ, एडिट करता हूँ खुद से ही। और ना ही कोई फ़ोन के लिए सपोर्ट है, हाथ में ही पकड़ के बनाता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपडेट देते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।